आप देख रहे हैं डॉक्टर अली लोक सेवा कैरोप्रैक्टिस क्लिनिक से डॉक्टर अली चैनल। आज हमारे बीच में एक पेशेंट है, इसका टेल बोन का प्रॉब्लम है और स्पॉन्डिलाइटिस भी है पेशेंट की। तो आप देख सकते हैं कि टेल बोन में पेन है पेशेंट को, इसको मार्कर हड्डी भी बोलते हैं। और स्पॉन्डिलाइटिस भी है, स्पाइन में पेन होता है। क्या नाम है सर आपका? दीनदयाल अग्रवाल जी हमारे बीच में। आज हम उनका ट्रीटमेंट कर रहे हैं, पहले भी उनका ट्रीटमेंट हो चुका है। आज इनका जो है टेल बोन एडजस्ट करने जा रहे हैं।